په پښتون لانګ مارچ لایف اند پښتون ټایمز کې د اورنګزیب زلمی سلام قبول کړي او تاسو په دې وخت باندې ګوري دا پروګرام چې نه خپلې خبرېږي د پښتون ټایمز نه په پښتون ټایمز په فیسبوک پیج باندې زمونږ چې څونه کتون کې په دې ټایم باندې دا پروګرام ګوري کتون کې راځي اغه زمونږ دغه ریکوست ته خواست چې اغه کولې شي کپ دې پروګرام کې مونږ سره ګډون په دې لانګ مارچ کې پښتنو کوم پاسون دې په پښتون ټایمز باندې دا ټایم نه خپلې روان دي مونږ سره ګډون کول غواړي نو دې مونږ سره ګډون کول شي د کمنټ په ذریعہ سره کمنټ کولای شي کدی څه سوال وی هغه تپوسم کولای شي زمون ملمانو نه او بل زمون دغه خواست چې دا پروګرام دی په نور پیجونو باندې هم شیر کولای شي نن چې کوم دی مونږ به خبره کوو چې په ټویټر باندې پښتانه کوم ټرند روان کړي دي دغه یغه د هشټګ منظور پښتین اس وخت کها تا جب نو دا یو ټرین روان دی په ټویټر باندې په دې باندې به مونږ خبرې کوو هغې نه پاس به مونږ خبرې کوو چې کوم پښتون لانګ مارچ یا په پېښور کې پښتون لانګ مارچ ټو پېښور کومه جلسه وه په هغې باندې به خبرې کوو یقینا چې هغه جلسه کومه پښتنو په تاریخ کې هغه یو تاریخ رقم کړ نو په هغه باندې مونږ خبرې کوو مونږ سره مېلمانه راغلي دي حشم خان صاحب راغلي دي پروګرام کې مونږ سره او مونږ سره وړانګا لونی راغلي ده تاسو دواړه ته پروګرام کې هرکلی وایو ٹویٹر باندھے منظور پشتین اس وقت کہاں تھا جب که زمونږ کتونکو ته تاسو لږ په لنډو ټکو کې دا وایي چې دا ټرند څه مطلب دی او دا تاسو ولې جوړ کړل نن دا د سیدې سي تاسو خبره کوي زه ما ویلې دا د سړي دوی زه کم میډیا دا کم هغه د جلسې روانې دي د پښتون لنګ مارچ د پښتون غورزنګ په حوالہ باندې مختلف جلسې هر وخت یو جلسه وسی یا عام نورمال روټین بس بیا دوی ته مطلب ډېر مسله جوړ سي نو دوی اول روز زخ د دې درې میاسې سیسمش سوي دي دا پروګرامونه کوو دا غا جلسې کوو نو هر وخت یو نه پروپاګاندا راخستی وي نو پاغا والا باندې خپل کوشش هم لګیا کړی سمجھ د دوی د پروپاګاندا جواب ورکو او دا کوم پروپاګاندا سه دوی لګیا کړی دا غیر موثر کو نو په دې والا باندې مخکې موږ د سه جوابونه ور کړی د سه تخپل واسه پر په سوشل میډیا باندې پاغا باندې د سه هغه کړی دی دوی تم جوابونه ور کړی دی نو بل ورځ یو جنۍ ولا یو ټي وي چینل باندې سه هغه ډیر غلط او ډیر هغه الزامونه ولا ګول او ډیر عجب ډیر باندې کیرن ناس کیرن ناس چې کوم الزامونه په منظور پښتین باندې لګول پاغه باندې هغه کوم نیوکه کوله چې هغه کوم نیوکه و هغه منظور پښتون الریډي هغه ډیسکس کړی په باندې خبره کړی او هغه نه دې نه خبره چې ستا پوسونه کوي نه دې خپل ځان نه خبره په هغه ټیم دا غي شاته داسې کسان وایي چې هغه نور دې بل چا چبي و تاسو خبره کوله احشمان صاحب بالکل دغه سے بالکل دغه سے مطلب دا خو طریقہ نه ایسه ته پر انسان باندې ته سوالونه کوي سی هغه درته ناس ته دغه جواب مو اوري اوس که منظور ورته ناس او دغه سوالونه ورته کړی بیا مشته مسلم نو کته یو انسان نه دی موجود تا یو پروگرام شروع کړی دی ته ته چیرې ولې او دا د کول مطلب دا نه کوي دا سوالونه اکثر دوی ته د نن سبا څخه کم ځوانان دی پښتانه یا نور خلک دی دا غو په ځانو کې هم دا خبرې ور چولې دي سی پر پنځل اسکال جنگ لګیا ولې او نور دا کیسې لګیا ل پلان کې کی سوال پلان کې کی سوال منظور پښتون چیرې و بھائی والے چہرے والی منظور دادی وہ سادی دا سلر وست کلو غدی نو جنگ پنزلس کا آغاز نو تاس دا غواڑی سے دای للس کلو لیا پا پنزل کلو پا عمر کے دای راپورت سے ہو او دا آغای کڑی ہو او سی اوس راپورت تاس دا اوس سم اسلا دا سی غلط خبر خینا دا کڑی منظور نا دا سی غلط آغا کڑی دی نا غیر آئینی ڈیمانڈز کڑی دی لتاز خینا دا نو سم شایستا خبر کی دا خپل کام دا خپل وطن لپار کم حقوق دی کم آئینی حقوق دی آغا غواڑی نو دا سی غلط مجلس تاس نا نا دکڑی تاسو د سه ناجایز او د سه غلطه پروپاګاندا پسې کوي نو په دې هغه چې موږ راولیار سم شول سدا پروپاګاندا سه د دوی کوم هغه کو هغه الټه دوی دا جواب وکړو له دوی زه خې دا هغه وکړو سه د آرمی پبلک اسکول باندې سه هغه کولای دا ماشومان وستل یو نیم سل ماشومان دوی شهیدان کډیر
په بدردی سره دوی د ماشومان مړکل نو تا هغه وخت ته ایسی منظور به موجود وای منظور پورته سوی واسطه آرمی بیا سوخ بدا پورته کای د زموش د حفاظت لپاره زموش د هغه لپاره او زما ماشومان دسی مري نو دغه نور حوالی منظور پښتین دا ویل چې په پېښور کې چې کوم آرمی پبلک سکول په هغه کې چې کوم یو نیم سل ماشومان هلته کې د هغه کوم سلټرنګ روانو چې هغه څنګه ذبح شل څنګه هغه قتل شل په هغه وخت کې دوی یو فوجي مړ نه شو دغه په آرمی کین کې دا خبره شوې وه و یو فوجي نه شو مړ نو هغه وایي چې دغه تحقیقات ته وشي چې دا ولې داسې وي بالکل تاسو خبره بالکل منظور دغه خبره وکړه ولې یو غنه اوس او مشبه بار بار د نن نه بعد د جلسه کې اعلان وکړي سموش به د دې کم سي واقعیا وسوله د دغه مش جوډیشل هغه غواړو چې د جوډیشل تحقیقات وسي دا څنګه کیسه وسو او دا څنګه داسې طریقه باندې وسو چې یو فوجي زخمي هم نسو او دوه ماشومان پکې مړه سول هغه سو دا څنګه کیسه وسوله نو په دا هم پکې واچو منظور ویل موږ د کوټې د کمسي وکیلانو مړه کل د دغه په حواله بل دوی زخ غوښتنه کو نو دا غوښتنه سه منظور راپورته کړی دی دا خو تا لکه ادوی هي دوم پر پاو رګ دیا نو هغه به خامخا پر له غرض تا دور اهم لا هغه کیسې د دوی غراونې سه چا پښتنه هم نسو ځنه کا او منظور راپورته سو دی د دوی پر یو یو کم سي د دوی سه د پښتون په وطن کې خونریزي کړي د ظلمونه کړي دي د دغه حساب ځنه غواړي خامخا به دوی ته زور ورکړي دوی به خپل خلک استعمالوي دوی به پروپاګاندا کوي نو دغه لپاره موږ هم لګیاو خپل کوشش ورسره کوو سه د دوی د پروپاګاندا په جواب په دغه په سم شایسته انداز کې ورکو دسه غلطه خبر نه ورسره وکړو د خپل څه کوم زموږ کارکونان دي یا کوم څه زموږ سره مرسته کوي نو دا خلکو ته زموږ دا ریکوست کوو هر وخت ورته لګیا او چې چاته غلطه خبر ما کوي د هرې خبر جواب مش یو شایسته انداز کې کولای شو صحیح شوبان باندې تاسو ته زر اعظم خو مونږ سره په دې وخت باندې عاطف توکیر صاحب ملګری شوې دي عاطف توکیر صاحب هم اپ کو خوش آمدید کوي ته پروګرام مې کړه ماشه جناتی سے پخیر راغلے ہم آئیں گے آپ سے بھی بات کریں گے خشم خان نظمہ دا سوال دے اس چھ خشم خان لکا تسمخ کے یو بل ٹرین چھ او چلا ولو چاگر ڈیر فن یو چھ پشتون ریجیکٹ اسکری شربت صحیح دا نو آگینا پاس اس دا ٹرین چھ کم دے چھ منظور پشتین اس وقت کہاں تھا جب نو دا دونا کریشن دا یو کریشن غواڑی یو مائنڈ غواڑی یو دا سٹایر دا یو سٹایر دا ډیر خص سٹایر چې په انګریزی لیټریچر کې وته وای کنه نو دا څنګه تاسو کریټ کوي یار دې دا پر خو دا سې کریشن په کار یو اکثر دا سې شاعرانا یغه ذهن په کار وي دا تاسو څنګه دا یغه دا کریشن څنګه کوي یار کریشتار باندې نو پداسه شانو کې څه کوم دندان کې سي مطلب پخپل ذهن کې یو شته سوچ کو یو هغه کو پخپل ذهن کې خبره راسي بس دته یو دعا هغه پس یو بس د پخپل کې سره خدای را برابرې یو کې سره دسه خاص مطلب باقاعده نه سړی ورته کښین سي دغه وخت دغه سم نه دی پر کړی دا نن نم زرا روانه ما نیازبین را سره ولی ما ډرایوینګ کړی بس یو خبره په ذهن کې راغله ته یقین نه کې ما موټر سایټ ته ودرولی پوسټ مو وکړی موټر مسایټ ته ودرې پوسټ مو کوي دا یو هغه مو پسې وکړ بل مو پسې نیازبین ته هم اوس ورته ګور هغه بعد سه ما ورته قتل بس یت ک فیسبوک وای ک ټوئیټر وای مطلب بل شای نهسته ټوټل په دغه باندې ډاکس وای بس یو سو پوسټ مو کول ما را سایټ ته سم ځاتې خپل ډرایوینګ مو کوه ته ځایم ځان را ورسې نورم ځاتې دوی ته پرې خاص هغه نه ورته کړي سوچ نه دی ورته کړي ساده څه وکړو مونگ کتلا چی سو تا پوستو نا اکڑا غینا پاس بیات اف لائن وی کنا خو ما چی بیا سونا خلق شروع شل و سونا دیر ما خندلی دی چی ما با پوست کتلو پا ٹویٹر یا فیس بوک بانده والا کل می با میکشنش شده خندانا نو دا یو دیر خد گزار نو دسی والا او دا د څه ولې څه مطلب خپل غام سوې پکې خلکو ډېر شي انجوای هم کوي او زموږ خپل کیسام پکې وکړه خلکو ته مشاره کوي یار ته څنګه دا خبره کې څو څو منظور کېدل تا صدا کېدل دا کېدل د دوی ته مرشول سي د آرمی پبلک سکول په وخت منظور زمواره وي یا کم څه د 71 کیسه اوس هغه ما منظور ته سي زمواره منظور چره او کچره د کوټه د وکیلانو کیسه بیا هم منظور زمواره دي دا تاسو څنګه خبره کو دا تاسو څنګه منظور خو
نن سبا ځوان دی اوس ادي پر خپل ټیم راپورته سوی دی یو ملای وتړل د خپل کام لپاره د خپل وطن لپاره او ځوانان او ټول کام تړلې د ملا زه نه مو اوریدل تنه سر سر په قیمت یې تړلې ده سر قرباني ته تیار دی ټول ټول مطلب یو منظور نه ل د سر کوم څوک کم خلک دا پر سکرین باندې دا کم غسید دا ټول مطلب د پلار باندې مشروان ټول دسه نه دی سی څوک پټ کوي ل دس او پټ کې دلای نه سی دا کار ټول په شکار باندې لګیا دی تو سټیټمنٹ یا کوئس چې نن راغلی پابندي په خبرې حکومت به بیا اتف تو کې سپتمبر زو دا غا یو ډیر فانی ما ډیرو ته خندلی چې منظور پښتین اوس وخت کها تا جب ټماټر 300 روپے کیلو مل رہا تا هاشم خان تو کرن ناز نو دغه ته ما ډیر زیات خندلی یو دوا سټیټمنٹ سی تاسو لیکلی وی هغه تاسو کزمون کتون کو ته یو یا دوا یغه کی ریپیټ کی چاته کوم کوم سټیټمنٹ لیکلی وی ما خو یو دغه ویلی کی اول اول خو ما ویلی کلی دا هغه غ مو ویلی کلی کوم څه د پتلون ول دی کلی 71 او ما د 71 کیسه سه وس ول او زموږ بعد خبر ده دلته سړی مطلب هغه کوي نو خیر دا ولا پرېج کوم څه زموږ هتیار واچول په هغه وخت منظور چیرې ولای دغه مو وکولای بیا مدا بل پسې وکولې د دغه د اسکول والا م پسې وکوي دغه د کم څه د 300 روپۍ ټماټر دغه والا م پسې وکوي نو مختلف م پسې هغه کړ نور بیا زه په خپل خلکو سره برابر ولې زه کم څه په مایند کې راتلل زه ته لیکل او مخته پسې او دا خپل گیا دی ټوټر باندې ټوټل په دغه لپټ کې راغلی اوس وسه سات کې ټرند هم جوړ سي حالت صحیح په هغه کوم کوم ملګری دي چې په دا وخت چمتو دي په ټوټر باندې ودا ټرند چلاوي نو دا کې سب زموږ هغه نه دی چې لا پښتون دی هغه ټوټل چې دا واخص کم څه زیات ته سوشل اکټیویست دی هر چا په دغه باندې ټویټ کړی دی په دا حواله باندې نو هغه کې پتا کې دا هم شو وسی چې خلک پتا کې سام خبره سي یا منظور دی لا پښ پی ټی ایم دی په پښتون تحفظ مومنت دی بیا معلوماتو کې هغه او کې نو ازموش په کې سام پکې روان ده زما په هر ټویټ کې دا خپل پښتون لانګ مار شپ پېښور دا جلسې او دا نور شان پکې ټیک کول پکې خپل عام هم لږه مال خلک به ګور او مشغل نور کسان پکې برابر سي خلک په مش خبر سي زموږ خبره واوري نو هم مشله ډیره فائدہ راکې دا شي ها یو بل چې تاسو دا فلک زیب خنده کړی دی هغه وی چې منظور پښتین کو اتنا قوم کا خیال ہے تو یہ تب کیوں چپ رہا جب گرمیوں میں مچھروں نے لوگوں کی زندگی اجرن کی ہوئی تھی او بالکل دا فلک زیب کړی مانا دا غا پوسټ شیر کړی بالکل کړی ونی نو مطلب ډیر شایسته شایسته دي سیار سړی ماته دور میسجان کړي دي هر یو سه هي مو سره ډراما شروع کړي دا ول خندام زه بالکل داسې سول سه اوس وخت کها تا جب چینی هماره پولیس والوں کو مار رہی تھی بلکہ منظور پشتی کها تا جب ریمن ڈیوس سزا ہوئے بغیر ملک سے فرار ہو گیا آگے نا پاس ایک اثر صحیح ہے میں تو بہت ہسا اس پہ ایک میں نے سنا اس میں لکھا ہوا تھا کسی نے کہا تھا کہ منظور پشتین اس وقت کہاں تھا جب لاہور میں لوگوں کو مٹن کے نام پہ گدا کھلایا جا رہا تھا اچھا حضرت خان ہم آئیں گے آپ کے پاس دوبارہ اور ہم یزبین ملنگ سے بھی بات کریں گے لیکن ابھی توقیر صاحب کے پاس آئیں گے توقیر صاحب اس وقت منظور صاحب کہاں تھے جب یہ سب کچھ ہو رہا تھا منظور پشتین تو یہ تو میرے خیال میں بڑا یہ جو پوری سچویشن ہے اس سے ویسے ایک بات پتہ چل گئی وہ یہ کہ جو میڈیا کا پروپیگنڈا ہے وہ اب اس طرح سے چل نہیں سکتا یہ وہ جملے تھے کیا ہوتا نہیں تھا تو یہ جملے چل جایا کرتے تھے لیکن اب آپ کو پتا ہے کہ یہ 21ویں صدی ہے ہم نہ چاہتے ہوئے بھی ہمارے حکمران نہیں چاہتے تھے کہ ہم ادھر آ جائیں لیکن ہم آ گئے ہیں اب آ گئے ہیں تو اب کمیونیکیشن کی دنیا ہے اب ایسے جملوں پر پکڑ ہوتی ہے آپ کی اب یہ کوئی بات ہے یعنی کہ یہ سوال ہے کوئی کرنے والا کہ منظور پشتین اس وقت کدھر تھا جب وہاں پر دھماکے ہو رہے تھے ارے بھائی منظور پشتین کا کام تھا دھماکے روکنا ریاست کا دھماکے وہاں پہنچائے ہیں اس سے پہلے تو پھر یہ سوال کرنا چاہیے تھا کہ وہ اس وقت ریاست کدھر تھی جب وہاں دھماکے ہو رہے تھے یا یہ کرنا چاہیے تھا کہ وہ دھماکے ادھر لانے والی کون سی طاقت تھی پہلے تو نہیں ہوتے تھے
50 साल पहले तो धमाके नहीं होते थे, 40 साल पहले तो नहीं होते थे। तो मेरे ख्याल में ये जो नरेशन है ये बता रही है, और वो मेरे ख्याल में हमें उस बच्ची को भी सीरियस लेने की इसलिए जरूरत नहीं कि वो तो लिखा हुआ पढ़ रही थी, तो जो जो लिखा हुआ उसको दिया गया वो तो वही पढ़ रही। आतिफ फकीर साहब, आज आप भी वो लाइव थे और हमने वो लाइव पश्तून टाइम्स पे भी शेयर किया, तो थोड़ा सा इस पे रोशनी डाले कि इस जिस तरह इसने कहा और ये पूरा स्टेटमेंट दिया और जो पाकिस्तानी मीडिया ने ब्लैकआउट किया है, यानी शर्म की बात है कि जिस तरह वो ट्रीट कर रहे पश्तूनों की जो लीगल डिमांड्स है, उनके जलसे है, जो उनका हक बनता है कवरेज, यानी लेकिन वो उनको नहीं देते। तो इस खातून किरण नाज पे थोड़ा सा आपका हम तबसरा चाहेंगे, और पाकिस्तानी जो मीडिया जिस तरह ब्लैकआउट किया पश्तून लॉन्ग मार्च को, इस पे आपका तबसरा। देखिए पहले तो समझ लीजिए कि जो कोई सहाफत की वहां कोई बाकायदा तरबियत तो नहीं होती है, वहां तो बच्चियां बच्चे जिस तरह से आ जाते हैं बहुत कम हैं जो बाकायदा सहाफत के मयार के एतबार से आते हैं मीडिया में। उमूमन तो ये होता है, होता यह है कि जो उनको लिखा हुआ दिया जाता है वो ऐसा पढ़ देते हैं। वो हमारे यहाँ कहा जाता है कि एक शख्स था ना, तो उसको कोई कॉन्सर्ट था, तो उसमें कॉन्सर्ट में उसने टिकट विकेट कोई 100-150 पाउंड का या यूरो का लिया, और वो गाना सुन, वहां पर बहुत सारे कोई अच्छे अच्छे गुलकार आ रहे थे, तो वहां चला गया वो। वहां गया तो बहुत ही भोंडा गुलकार, वो जब गाने लगा तो वो गुस्से से खड़ा हो गया, तो जो गुलकार था वो डर के खामोश हो गया। तो कहने लगा, नहीं शहजादे आप तो गाएं, आप तो अब आ गए हैं तो गाएं, मुझे वो बंदा बताएं जो आपको लेके आया इधर। तो बात यह है सही, कि तो किरण नाज और इस तरह के जो लोग हैं ये तो अब टीवी पे बैठ गए हैं, आप तो गाएं। मेरा मसला तो ये कि इनको यहाँ लाया कौन है, ये स्क्रिप्ट कौन लिख के देता है इनको, ये सही, कर क्या, ये तो बच्चे हैं जारे, नौकरी कर रही है एक लड़की, उसको तो जो वो कोई, आपको अगर ऐसा लगता है कि वो कोई बहुत ही कोई जहनी तौर पर कोई फिलोसोफर होगी या कोई बहुत ही बड़ी सहाफी होगी, ऐसा तो नहीं है। और मेरे ख्याल में तो कई दफा ऐसा भी किया जाता है जानबूझ के प्रोड्यूसर्स के साथ बैठ के, क्योंकि मेंटली और मॉरली बड़े हम बड़े कमतर लोग हैं, तो हाँ ऐसा जाता है कि जी क्या चीज हिट होगी, तो ये हिट होगी। और हम फिर जब जब जाहिर है इस मीडिया में, सोशल मीडिया का दौर है इसमें, वो फिर वाकई वो किरण नाज परसों तक उसको कितने लोग जानते थे और आज इसको बिल्कुल, कितने जानते हैं। तो मेरे ख्याल में जाती तौर पर मैंने अपने अपना जो फेसबुक लाइव था उसमें तो मैंने नाम भी नहीं लिया उनका, ना उन पर मैंने कोई बात की, क्योंकि वो ये मसला ही नहीं है हमारा। मसला है कि ये लोग जो हैं ये तो सिर्फ पुर्जों की तरह इस्तेमाल हो रहे हैं। उनको पता नहीं था। तो कीर साहब आप बात भी कर रहे, उनको ये पता नहीं था कि जो पढ़ रही है इसके जवाब ऑलरेडी इनको मिले हैं, मंजूर पश्तीन ने एड्रेस किए हैं क्या है इन चीजों को, लेकिन पता ही नहीं था। नहीं, उनको उनको पता भी होता है जानबूझ के, कभी कभी ऐसा भी किया जाता है कि अपनी शोहरत के लिए, एक तो होता है कि पीछे से लिख के दिया जाता है, दूसरा होता है प्रोड्यूसर्स के साथ बैठते हैं और ये तय करते हैं जी कि किस तरह से जो है वो क्लिक्स मिल सकते हैं, या सोशल मीडिया पे आप जा सकते हैं, या सोशल मीडिया के जरिए फैल सकते हैं, या रेटिंग बढ़ सकती है, ये काम भी होते हैं। लेकिन उससे ज्यादा आम बात यह कि ये रियासत का नैरेटिव यही है, रियासत का नैरेटिव कि अगर आपने सोचना शुरू किया तो आप गुस्ताख होंगे, अगर आपने बोलना शुरू किया तो आप गद्दार होंगे, ये नैरेटिव है रियासत का। आप पाकिस्तान के किसी भी इलाके में चले जाएं, पाकिस्तान के किसी भी इलाके में अगर आपने खड़े होके कहा कि जी ये निजाम ठीक नहीं चल रहा है, हमें अपने हुकूक चाहिए, आपने अगर ये कहा कि तालीम मेरा बुनियादी हक है, मुझ तक ये रियासत की जिम्मेदारी है कि तालीम मुझ तक पहुंचाए, या सेहत मेरी मेरी जिम्मेदारी है, जहां चार लोग आपकी बात सुनना शुरू हो गए समझ लीजिए कि आपकी जिंदगी खतरे में है, ये समझ लीजिए आप। तो सही, ये रवैया सिर्फ इस सहाफती बरादरी का नहीं है, बल्कि ये रियासत ने बयानिया तैयार किया है। बच्चों को पहली क्लास से लेके आखिर तक आप जो चीजें पढ़ा रहे हैं मसनूई किस्म की हुब्बुल वतनी पैदा कर रहे हैं। अरे यही बताने को लोगों को तैयार नहीं है रियासत कि हुब्बुल वतनी उस वक्त होती है जब जब किसी शहरी का अपनी रियासत अपनी हुकूमत के साथ मफाद मिला होता। मैं जर्मनी मिसाल के तौर पर, अगर जर्मनी को कुछ होगा, जर्मनी टूटेगा, तो मेरे बहुत सारे मफादात दांव पे लग जाएंगे, मेरे मेरे बच्चे की का मुस्तकबिल दांव पे लग जाएगा। उसी तरह जब किसी मुल्क में किसी इलाके में लोग रह रहे होते हैं तो मफादात जुड़ जाते हैं। मिसाल के तौर पर हम पाकिस्तान की बात, मैं पाकिस्तान की बात क्यों कर रहा हूँ, मैं पाकिस्तान किसकी बात कर रहा हूँ, क्योंकि मेरे माँ बाप है वहां, मेरे बाप दादा दादा की कब्रें, मेरी तारीख है वहां, बिल्कुल मैं उस जड़ से अलग नहीं हो सकता।
बिल्कुल आतिफ तुकी साहब, हम आएंगे दोबारा भी आपसे वो इसी बात को यहाँ से शुरू करेंगे, लेकिन यहाँ पे हाशम खान से मेरा सवाल है। वो चाहे तो उर्दू में जवाब दे या पश्तो में जवाब दे, कि पाकिस्तानी मीडिया जिस तरह ब्लैकआउट किया पश्तून का जलसा और लॉन्ग मार्च, अभी तक जितने भी वो कर रहे हैं सबको ब्लैकआउट किया है, उसको कवरेज नहीं देते, और पेशावर के जलसे में वहां पे खवातीन आई थी, कम से कम उसकी आवाज तो सुननी चाहिए थी इनको, कि ये खवातीन जो अपने प्यारों के जो है ना तस्वीरें पोर्ट्रेट उठा के लाई है, उसका जो दुख दर्द है वो तो सुने ना, मंजूर पश्तीन को ना सुने लेकिन इसको तो सुने, लेकिन वो भी इन्होंने नहीं किया। आप पाकिस्तानी मीडिया को, आप एक सोशल एक्टिविस्ट है और आप एक जो है ना सरकारदा मेंबर है पीटीएम के, आप पाकिस्तानी मीडिया को किस तरह एड्रेस करेंगे? देखें, बात ऐसी है कि ये लोग इनका नहीं है, मैं इनको कसूरवार नहीं ठहराता हूँ। पाकिस्तान में आपको पता है कि अदलिया इदारे अपने उसमें नहीं है, पार्लियामेंट किसके हाथ में है, किसके उससे चल रही है, क्या हो रहा है मुल्क में, अभी जो सेनेट में क्या हुआ, अदलिया की पोजीशन देख ले कि कौन कहाँ से करा रहा है, किस तरह करा रहा है, क्या हो रहा है, तो मीडिया ये क्या माने रखती है? मीडिया का इसमें कोई वो नहीं है। अभी मीडिया अगर चाहे भी, अगर आपने कुछ वो रिपोर्ट्स देखी हो सोशल मीडिया पे एक्सप्रेस ट्रिब्यून के, उन्होंने इस हवाले से कोई वो न्यूज वगैरह किए हुए थे, ट्वीट किए हुए थे, तो उसको डिलीट कर दिया। वो तो था, किसी ने उसके स्क्रीनशॉट्स दिए हुए थे, बाद में उसके पर न्यूज बनी, और उनको धमकियां दी जाती है उनका, तो वो लोग भी बेचारे मजबूर, वो लोग नहीं करते हैं। अक्सर यही होता, मैंने देखा है जब से ये हमारे इस तरीके के जलसे शुरू हुए हैं, तो पहले तो बिल्कुल खामोशी होती है, कुछ भी नहीं होता, लेकिन जिस दिन जलसा होता है उसके अगले दिन मीडिया पे मुख्तलिफ उल्टे सीधे लोगों को बुला के तनकीद की जाती है, उल्टे सीधे इल्जामात लगाए जाते हैं 2-3 दिन तक, लेकिन जलसा नहीं दिखाया जाता, ना जलसा दिखाया जाता कि कौन आए थे, क्या डिमांड थी, लेकिन उनके ऊपर मुख्तलिफ हवालों से तनकीद हो जाती है, सब कुछ हो जाता है, और वो नहीं है। तो मैं इनको नहीं कसूरवार ठहराता हूँ, जैसे किरण नाज या जो भी है, इनको हम नहीं, मैं आज भी जो हमने ट्रेन चलाया या जो भी किया, मतलब ये इनको टारगेट करने के लिए ये वो किया कि हमने खास ना, मैंने कहीं पे इनको, अल्लाह ना करे, आप मेरे पोस्ट देख सकते हैं ना, इनको कोई गलत बात की हो या कोई गाली दी हो या कोई, हमने तो सिर्फ इनके जो प्रोपेगेंडा था उसका जवाब दिया है कि उसको जायल किया जाए, उसको लोगों के सामने वो किया जाए कि कौन कर रहा है, किस तरीके, हमने फिर भी जो जो भी वार किए, हमने अपने जो पोस्ट किए या ट्वीट्स किए, हमने किरण नाज पे नहीं किए, जो जिन लोगों ने इन इनसे करवाए, किरण नाज जैसे लोगों से करवाया, हमने उनको फिर भी टारगेट किया है, हमने इनको कुछ नहीं बोला, हमें पता है इनके पीछे कौन है, इनका माई बाप कौन है, हमने उन लोगों को टारगेट किया है। सही हर्षमान, यहाँ पे हमारे जो सीनियर हमकार है मुजीब रहमान से, उसका एक ट्वीट है, एक स्टेटमेंट है, तो मैं आपको सुनाता हूँ। वो कहते हैं, द पीपल ऑफ हेबर पख्तूनख्वा फाटा एंड बलूचिस्तान शुड बाइकॉट पाकिस्तानी मीडिया, दे शुडन वॉच दियर टीवी प्रोग्राम्स, शुडन स्टॉप बाइंग पाकिस्तानी न्यूज़पेपर, शुड स्टॉप बाइंग पाकिस्तानी न्यूज़पेपर, शुड अनफॉलो दियर फेसबुक एंड ट्विटर, एंड शुडंट विजिट देयर वेबसाइट्स। नो, तो वो ये कहता है कि इसको जो अखबारात है पाकिस्तान की वो भी ना खरीदे, जो पाकिस्तान की न्यूज मीडिया के चैनल्स है या उसके न्यूज वेबसाइट है उनको अनफॉलो करे। तो इसके बारे में क्या इस तरह कोई आपका प्रोग्राम या इस तरह आप सोचेंगे कि अगर वो हमें कवरेज नहीं देते पाकिस्तान की मीडिया, तो हम उस पे प्रेशर डालने के लिए उसको अखबार उससे नहीं खरीदेंगे, या उसके जो वहां पे लोग हैं जो जर्नलिस्ट बैठे हुए हैं उन पे प्रेशर किस तरह किसी तरीके से डालेंगे? कोई इस तरह प्रोग्राम आपका है? नहीं, फिलहाल तो हमारा ऐसा कोई प्रोग्राम नहीं है, ना इस पे डिस्कस किया है, जैसे कि अभी पिछले उसमें भी मैंने आपको यही बोला कि
कि ये लोग भी मजबूर है, लेकिन हैं कुछ इन लोगों इनमें कुछ ऐसे लोग हैं जो मतलब दिलेर हैं, जो एक बात कर सकते हैं, एक मजलूमों की आवाज को आगे बढ़ाते हैं। जैसे कल डाउन न्यूज के प्रोग्राम आधे घंटे इसी पे प्रोग्राम किया डाउन न्यूज में, मुबशिर जैदी ने, मुबशिर जैदी जिस दिन हमारा जलसा हो रहा था, मुबशिर जैदी ने ट्वीट भी किया था कि मुझे इंतहाई शर्मिंदगी हो रही है कि मैं इसको हम वो नहीं कर सके, नहीं दिखा सके, मीडिया एक जर्नलिस्ट होने के नाते मुझे बहुत शर्मिंदगी हो रही है। लेकिन कल रात को जो इनका प्रोग्राम था उस पे इन्होंने बहुत बेहतरीन वो किया था, डिस्कशन किया था और जलसा भी दिखाया था, सब कुछ किया था। तो कुछ लोग हैं जो हिम्मत कर लेते हैं, लेकिन बाकी उनके मजबूरियां होती है, लोगों की काफी मसले होते हैं। और जो बायकाट वाली बात है, मुझे तो मुनासिब नहीं लगती है कि बायकाट करने से इस तरह से कोई हल निकल आएगा। कम से कम मेरे मेरे अपनी जाति जो राय, मुझे नहीं मुनासिब लगता कि इसका कोई हल निकल आएगा, या फिर लोग इस पे उस तरह अमल करेंगे। और जो रही पश्तून आबादी, पश्तून आबादी ज्यादातर उन इलाकों में जहां पे अभी तक वो चैनल भी नहीं है कि हम उनके बायकाट कर सके या उस तरह के। अगर बलूचिस्तान में जो पश्तून बेल्ट है वहां पे अक्सर लोग डिश वगैरह यूज करते हैं, वहां पे केबल का सिस्टम ही नहीं है, वो अपनी मर्जी से चैनल देखते हैं। वो वहां वहां के लोग जो है पश्तो चैनल वगैरह देखते हैं, ये तो देखते भी नहीं है पाकिस्तानी जो चैनल्स है। बाकी ये रही खैबर पश्तूनख्वा की बात, यहाँ पे पिशावर में या स्वात वगैरह में पाकिस्तानी चैनल्स पर भी देख लेते हैं, कराची में देख लेते हैं जो पश्तून आबादी है। तो मेरा नहीं है, मैं इस चीज से नहीं होगी कि बायकाट किया जाए या लोग फिर इस पर अमल करेंगे। मैं खुद जाती तौर से इस पर नहीं हूँ, इस मौकफ से नहीं इनके एग्री। सही, यही सवाल मैं आतिफ तौकीर के सामने रखूंगा क्योंकि वो जर्नलिस्ट है, एक मंजे हुए जर्नलिस्ट है। तो तौकीर साहब, आप इसको किस तरह एड्रेस करेंगे? कह रहे हैं ये, क्योंकि ये हल नहीं होगा। देखिए, बुनियादी तौर पर आप समझिए कि एक सहाफी को पाकिस्तान में किस तरह के चैलेंजेस का सामना करना पड़ता है। आपको मालूम होना चाहिए कि दुनिया में सहाफी की जिंदगी के खतरे के एतबार से जो गिनती के 4-5 टॉप के मुल्क हैं उनमें पाकिस्तान शामिल है। हालांकि पाकिस्तान खाना जंगी का शिकार मुल्क नहीं है, लेकिन यहां पर सहाफी की जिंदगी को जिस तरह के खतरात हैं वो आपके सामने, सलीम शहजाद की मिसाल आपके सामने है, हामिद मीर के साथ जो कुछ हुआ है वो भी आपके सामने। तो एक खौफ तो है ना, हर आदमी के बहन भाई होते हैं, फैमिली होती है, और वो खुद भी होता है। जिंदगी तो मेरे ख्याल में हर किसी को अजीज होती है। रियासत का काम होता है और रियासत के इदारों के हाथ में पकड़ी हुई बंदूक का काम ये होता है कि वो बिल्कुल, अपनियों को तहफ्फुज़ का एहसास दें। जब किसी वर्दी वाले हाथ में बंदूक होती है और किसी सिविलियन आदमी के हाथ में बंदूक होती है, दोनों में फर्क होता है। अगर सिविलियन आदमी, बेशक वो कोई सिक्योरिटी एहलकारी हो, लेकिन जब आप सिविलियन आदमी के हाथ में कोई बंदूक देखते हैं, कोई क्लेशनकोव देखते हैं, आपको खौफ का एहसास होता है। लेकिन जब वो वर्दी के अंदर होता है तो आपको उसूलन खौफ का एहसास नहीं होना चाहिए, इसलिए कि वर्दी उसने पहनी ही आपकी सिक्योरिटी के लिए। मसला यह है कि अगर उस सिक्योरिटी की वर्दी पहनने के बावजूद आपको उससे खौफ आने लग जाए, या वो जो बंदूक जो उसने कसम उठाई थी कि आपकी हिफाजत करनी है उसने, वो कसम ही वो भूल जाए या वो हलफ ही तोड़ दे, तो फिर मेरे ख्याल तो सब एक और सवाल। कर हाँ लो। बात ये कि किसी सहाफी को, सहाफी के पास तो पेन है, सहाफी के पास तो कैमरा है, उसके पास तो बंदूक नहीं है। अगर किसी सहाफी को ये कहा जाए कि अगर आप ऐसा करेंगे तो आपकी बहन या आपकी माँ या आपका भाई या आप या आपका बाप, इनको इनकी जिंदगी खतरे में आ जाएगी। अब मसला ये कि दूसरी तरफ है रियासत या रियासती इदारा, उसकी कोई पकड़ नहीं हो सकती। उसको आप थाने में जाएंगे रिपोर्ट करने के लिए तो थाने में रिपोर्ट नहीं कटेगी। अगर आप जाएंगे किसी अदालत में तो अदालत उसकी सुनवाई नहीं करेगी। ऐसे मौके पर जब आपकी लड़ाई ऐसी हो तो ये बहुत बहुत खौफनाक बात होती है। मेरे ख्याल में सहाफियों का इसमें इतना कसूर नहीं है। मुबशर जैसे मुबशर हैं, उन्होंने लिखा, जब ये लिखा कि उन्हें शर्म आ रही है इस वक्त सहाफी होते हुए, तो आप ये समझ लें कि उस वक्त सहाफियों की अपनी हालत क्या होगी, क्योंकि वो खुद भी उस रोज नहीं कर सके वो प्रोग्राम। तो बात यह है कि इतना आसान नहीं है, आपको बहुत तरले करने पड़ते हैं, मिन्नतें करनी पड़ती हैं कि जी ये बात थोड़ी सी करने दें। हालांकि वो जो प्रोग्राम डॉन का बता रहे हैं उसमें भी खुल के बात इस तरह से नहीं हो सकती, क्योंकि खास एक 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 एक, एक दायरे के अंदर ही रह सकते हैं आप। मसला यह है कि मैं बार बार कहता हूं कि जब तक उस मुल्क में कानून की हुक्मरानी नहीं होगी, जब तक उस मुल्क में दस्तूर की हुक्मरानी नहीं होगी, जब तक आप प्रोफाइलिंग खत्म करके उस मुल्क के रहने वाले तमाम लोगों को एक जैसा ट्रीट नहीं कर सकेंगे, उस वक्त तक आप भूल जाएंगे ये सारे मामलात। ये सब बहुत सेक्रेटरी बातें। आप जो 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 बायकॉट करना, ये सिविलाइज्ड माशरों की चीजें हैं। अभी वो माशरा प्रिमिटिव माशरा है, वहां पर हम बुनियादी तालीम की बात कर रहे हैं।
हम वहां पर सेहत और अस्पताल की बात कर रहे हैं, आप वहां पर जो माइंस बिछे हुए हैं वो माइंस हटाने की बात कर रहे हैं। आप डॉक्टर, आप ये कह रहे हैं कि तो इंसानों की तरह बर्ताव करो, आप इनसे पूछें, आप सिक्योरिटी अदारों से पूछें कि ये जो चौकियां हैं इन पर कितनी खवातीन एहलकार हैं, एहलकार बैठे हुए, जो हमारी हमारी खवातीन को वो चेक क्यों नहीं कर रही, सही ये पूछने वाली चीजें। हम यहां पर बैठे हैं, ये सहाफती और ये तो बहुत बात की बातें आएंगी। सही। तो कि साहब एक और सवाल है, और वही सवाल फिर मैं हाशमान से भी पूछूंगा, फिर उसके बाद हम यजमीन मलंग के पास जाएंगे, और अनीस फरूखी साहब भी हमारे साथ आए हैं, लॉबी में है। मेरा सवाल जो अभी है वो ये है कि जिसने भी आवाज उठाई है सच के लिए पाकिस्तान में, और पाकिस्तान आर्मी पे तनकीद किया है, आपने बात की सलीम शहजाद की, उसको कत्ल किया गया और जिस तरह बेदर्दी से कत्ल किया गया, हामिद मीर की बात की, उसको गोलियां लगी, सही है। लेकिन अब मंजूर पश्तीन जो बात करते हैं, आपको क्या लगता है कि इसको ये रियासत कोई नुकसान पहुंचाएगी? अगर नुकसान पहुंचाया तो उसका क्या रिएक्शन आएगा, अगर इस पे थोड़ा सा तबसरा करें? मंजूर पश्तीन को, रियासत को भी पता है कि मंजूर पश्तीन को नुकसान पहुंचाने का ज्यादा नुकसान हो जाएगा, हालांकि वो पहुंचाना तो चाहेंगे, लेकिन मसला यह है कि अगर मंजूर पश्तीन जब तक हैं तो ये जो मूवमेंट है ये कम से कम बात भी कर रही है। अगर मंजूर पश्तीन नहीं होंगे तो फिर ये बात वाला सिलसिला खत्म हो जाएगा, क्योंकि उसके बाद ये जो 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 नौजवान है आपके पास, ये नौजवान फिर इतने आसानी से काबू में आएंगे नहीं, ये कंट्रोल में नहीं होंगे, फिर ये मामला नीचे तक चला जाएगा और ये बिखर जाएगा फिर मामला, और ये बिखर के ये फिर तसादम की बात हो जाएगी, ये बराह रास्त तसादम वाली बात होगी। गो के कोशिश यही होगी उनकी कि किसी तरह से डरा धमका के, आपने देखा होगा मंजूर पश्तीन के करीबी साथी जो शुरू में थे साथ, उनमें से कई, ये तरीका है कि आपको खौफजदा किया जाए, क्योंकि जब आपका प्रोफाइल ऊपर हो जाता है तो उसके बाद आपको हाथ लगाना, आसमा जहांगीर पर हाथ डालना आसान नहीं होता, ठीक है, आसमा जहांगीर आपके घर के अंदर बैठ के भी बात करेगी लेकिन उस पर बात करना आसान नहीं होता, क्योंकि वो एक बहुत बड़ा फड्डा पड़ जाएगा, लेकिन उसके नीचे जो है ना, नीचे जो जो जिनका प्रोफाइल इतना ज्यादा अवामी नहीं है, उनको नुकसान पहुंचा के असल में खौफ ज्यादा किया जाता है लीडरशिप को, कि आप जो है वो हल्के हो जाए जरा। आपकी बात सही है, लेकिन अगर हम देखें जुल्फिकार अली भुट्टो और बेनजीर भुट्टो साहिबा को जिस तरह उसके साथ किया गया, स्टेट ने जो स्टेट पे उनके लोगों का दावा है कि वो मुलव्वस था, तो वो फिर स्टेट इसलिए कदम लिया है ना? वो इसलिए कि जो पीपल्स पार्टी है, अब ये भी तो देखें ना, इसका पूरा प्रोसेस देखें, 77 में जो है वो उठाया गया था, गालिबन 79 में या 77 में उनको उनको फांसी दी गई है, ऐसा है, हाँ 79 में फांसी दी गई थी, 79 में फांसी दी गई है उनको, और आप ये देखें कि उस वक्त तो पीपल्स पार्टी के लोग बाहर नहीं निकले थे, उस वक्त तो कोई इतना बड़ा फौज को या मार्शल लॉ को कोई इतनी बड़ी थ्रेट नहीं आई थी कि वो डिसेबल हो जाते, उसी तरह लेकिन समझ लीजिए कि पीपल्स पार्टी एक सियासी जमात है, जो पश्तून मूवमेंट है ये अभी सियासी जमात नहीं बन, सियासी जमात बन जाएगी तो इसके पूरे की पूरी हायरार्की बन जाएगी नीचे तक, कारकुन से लेके और ऊपर तक, इस वक्त तो लोग सपोर्ट में हैं उनके साथ, और ये सपोर्ट सिर्फ पश्तूनों में नहीं, मैं आज देख रहा था बहुत सारी खवातीन पंजाबी और सिंधी, इन खवातीन ने वीडियो मैसेजेस रिकॉर्ड किए, बल्कि मैं तो यहाँ प्लेटफॉर्म से कहता हूँ कि जितने भी लोग जो नॉन पश्तून भी हैं वो भी सॉलिडेरिटी का इसी तरह वीडियो मैसेज रिकॉर्ड करके सोशल मीडिया पे डालें, क्योंकि ये जरूर, बिल्कुल तो इस ये जो और इसमें सारे नौजवान लोग हैं, आप गौर अगर करें तो इसमें बूढ़े लोग कम हैं, क्योंकि बूढ़े लोग तो शायद गिव अप कर चुके हैं कि जी ये तो जितनी बड़ी बला हमारे सामने, इससे हम नहीं लड़ सकते, तो ये हाँ नौजवान लोग हैं जो ये कहते हैं कि वी हैव टू रिक्लेम दिस दिस कंट्री अगेन, आई मीन दिस इज इनफ, इनफ इज इनफ नाउ, दिस इज रिडिकुलस दैट आई एम आस्किंग फॉर माई बेसिक राइट एंड यू आर नॉट ओनली डिनाइंग माई बेसिक राइट बट यू आर ऑल्सो यू नो ह्यूमिलेटिंग मी, दिस इज इम्पॉसिबल टू टू टॉलरेट, सो इसलिए नौजवान सामने हैं और वो पूरी ताकत से, अगर ये ऐसा हुआ कोई वाकया, मैं आपको बता रहा हूँ कि ये रिएक्शन पे पीपल्स पार्टी वाला या किसी और जमात वाला नहीं होगा, ये रिएक्शन पे बहुत खौफनाक होगा। सही है, सही। हमारे साथ अनीस फारूकी साहब भी जुड़े हुए हैं, और हम दोबारा भी आतिफ साहब आपके पास आएंगे। अनीस फारूकी साहब, प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। बहुत शुक्रिया। बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने ज्वाइन किया हमारे साथ। हाशम खान ने एक पोस्ट किया, स्टेटस अपडेट किया है, वो कहते हैं जब अमेरिकन फौज एबटाबाद ऑपरेशन में ओसामा को मारकर साथ ले गए, उस वक्त मंजूर पश्तून कहाँ था?
अच्छा सवाल है, और मैं हाँ ये सवाल सुबह से अपने आप से भी कर रहा हूँ कि हाँ पाकिस्तान कई वर्ल्ड कप हारा है, उस वक्त मंजूर पश्तीन कहाँ था? हम लोग कई जीत चुके हाँ होते अब, और कारगिल की जंग भी आज हमारी फतह होती अगर मंजूर पश्तीन उस वक्त आ जाता, और इमरान और जमायमा की तलाक भी नहीं होती अगर मंजूर पश्तीन उस वक्त होता। इस कदर मज़ा का खेज नैरेटिव हम लोग क्रिएट करते हैं अपने मीडिया पर जस्ट टू गेट सम रेटिंग्स। आपकी गुफ्तगू सुन रहा था मैं, कि उसमें जो एक बात आपने की कि क्या इनका बायकॉट करना ज़रूरी है, क्या ये इससे कोई असर पड़ेगा? तो देखिए, ये सब मीडिया चल रहा है, फाइनेंशियल उनकी एक जो स्ट्रीम होती है उस पर चलता है। पेप्सी का इश्तहार आता है, जिलेट के इश्तहार आते हैं। से ये अब कहूंगा कि अनीस फारूकी साहब जो है ना वो टीएक्स टीवी से मुंसलिक है और प्राइम टाइम एक बहुत मशहूर प्रोग्राम वो चला रहे, तो एक जर्नलिस्ट है मंजे हुए। तो अनीस साहब आप बता रहे थे हमें जी कौन जी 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 तो सी वो जारी जो करें। बात, सलामकुम, कैसे हैं बिल्कुल जी? तो आज मेरी जो ट्वीट है वो उसको मैं पढ़ के सुना देता हूँ कि ये सारा मसला है क्या, कि 1971 के बाद से पाकिस्तानी बयानिया जो है वो पतलून तहफ़ुज़ मूवमेंट के गिर्द घूम रहा है, और सही वो इसी की हिफाजत में लगे हुए हैं, और इसके इसके इसकी राह में जो भी आता है वो फिर गद्दार हो जाता है। आतिफ आतिफ अगर इजाज़त हो तो चंद लाइनें जी पेश पेश करने की जसारत करूं, जो ये आधे घंटे पहले, 1-2 घंटे पहले आमद हुई थी, कि हाँ कोई मंजूर जैसा हो, सही कोई अल्ताफ जैसा हो, कोई सही सरदार बुकटी हो, सही इन्हें गद्दार कहने में बड़ी उजलत वो करते हैं, मगर तारीख लिखती है हकीकत ये फकत इतनी, ये जो गद्दार हैं सारे वतन हाँ से प्यार करते हैं, और सही खत खता उनकी है बस इतनी, ये हक की बात करते हैं। सही चार यही एक जुर्म है ऐसा, यही एक जुर्म है ऐसा, इजाजत ही नहीं जिसकी वतन में बात करने की। बहुत तो ये सूरत हाल अगर आप देखेंगे ना, कि जो पतलून तहफ़ुज़ मूवमेंट है, अपने आप को बचाना, सारा बजट पाकिस्तान का खा जाना, आपका नैरेटिव ये है कि मतलब किसी भी मुल्क में आप किसी भी इदारे पे तनकीद कर सकते हैं, CIA हो, आर्मी हो, उससे गद्दार नहीं बनता। हमारा मुल्क वाहिद मुल्क है जहाँ पे हम किसी इदारे की कोई गलती बताते हैं, और साथ साथ ये भी कहते हैं कि इसमें बहुत सारे अच्छे लोग भी हैं, इसमें बहुत सारे पढ़े लिखे लोग भी हैं, एकेडमिक अवार्ड याफ्ता लोग भी हैं, और मुल्क से मोहब्बत भी करते हैं सारे के सारे। लेकिन अगर कहीं गलती है तो उसकी निशानदेही करने से गद्दार कैसे हो जाता है? और जब वो गद्दार हो जाते हैं तो फिर उसकी किरदार कुशी पे उतरते हैं, किरदार कुशी की फिर हम अब छोटी सी एक मुहिम ऐसी लॉन्च करते हैं जिसमें कुछ मीडिया को फीड करते हैं, कुछ ग्रे अकाउंट सोशल मीडिया पे हम लॉन्च करते हैं, और मंजूर पश्तीन उस वक्त कहाँ था और उस वक्त कहाँ था, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। मेरा सवाल इन सब से ये है कि आप सब लोग उस वक्त कहाँ थे जब ये जुल्म हो रहे थे, जब ये बम गिर रहे थे, जब ये लोग मर रहे थे, जब बच्चे यतीम हो रहे थे, आप सब लोग उस वक्त कहाँ थे? ये ट्वीट उस वक्त क्यों नहीं की थी इन लोगों ने? सही अनिस फारूकी साहब, दूसरा सवाल मेरा है कि यानी एक तो वो कवरेज नहीं देते पाकिस्तान की मीडिया और उसके पीछे इदारे हैं, लेकिन दूसरी तरफ जो है ना फिर वो इसको बदनाम भी कर रहे हैं, तो ये कितना कितना जुल्म कर रहे हैं इस पे मुझे आपका, क्योंकि आप जी जी जर्नलिस्ट हैं, कि ये कितना जुल्म कर रहे हैं अपने फर्ज के साथ, अपनी ड्यूटी के साथ, और जो है ना इंसानी हकूक की एक पमाली भी है। आप देखिए, पाकिस्तान में इस वक्त सैकड़ों के हिसाब से रेडियोस और निजी टीवी चैनल्स हैं जिनको लाइसेंस दिए गए हैं, और वो सब के सब, कोई एक्सेप्शन नहीं है इसमें, कोई एक्सेप्शन नहीं है, सब के सब एक ही नैरेटिव बयान कर रहे हैं, उनको एक ही लाइन मिली हुई है, और टोटल ब्लैकआउट है। ये दुनिया में कहीं नहीं होता, ये सिर्फ उन ममालिक में होता है जहाँ पे मार्शल्स लॉ होता है, जहाँ पे डिक्टेटरशिप होती है, जहाँ पे आमरियत होती है। और आप कहते हैं आपके जमहूरियत है पाकिस्तान में, आप मुझे बताएं वो जमाना जबकि भुट्टो के दौर में और ज़ियाउल हक के दौर में जब मीडिया पे पाबंदी लगती थी, उस वक्त भी ऐसे बहादुर अखबारात थे जिन्होंने पूरे पूरे सफ़े पूरे पूरे सफ़े सादा छापे थे कि हमें लिखने की इजाज़त नहीं है लेकिन हम सादा छापेंगे। ये एक तरह का इजहार होता है एहतजाज का। लेकिन आज हम इतने बिकाऊ लिफाफी सियासत में घुस चुके हैं कि अब हम एक में जुर्रत नहीं है। जुमला यहाँ जी पे, जी ये जो जरूर याहिया खान, ये ज़ियाउल हक, इनको इनकी जब हम तारीख पढ़ते हैं तो ये हमें फरिश्ते लगते हैं भाई। इस वक्त हालत ये है कि ये लोग जो थे ये साफियों को पकड़ लेते थे, कोड़े वोड़े मारते थे, कुछ जो है वो सियासी कैदी हो जाते थे। अब ये सिलसिला है नहीं ना असल में। अब ये है कि अगर जी आपने सच लिखने की कोशिश की
आप खाली सफा छोड़ के तो दिखाएं, तो उसका नतीजा ही होगा कि कुछ ना कुछ हो जाएगा फिर। तो अब वो दौर जो है ना, वो मुहज्जब दौर था, वो मार्शल ला भी, और वो जो आमिर जो थे, वो कोई कोई इनका कोई इंतहाई घटिया अख्लाकियात थी, लेकिन फिर भी थी। अब मामला ये है जी कि अब ये सारा बयान ही है बिल्कुल दूसरा है। अब आप अपने इख्तलाफ पर लोगों को बड़े आसानी से कत्ल कर देते हैं, उठा लेते हैं उनके जी पास। बिल्कुल, आप आतिफ तुकीर साहब बात भी कर रहे हैं, हम मिलते हैं लोगों के साथ, वो कहते हैं कि हम अजमल हटक के साथ जेल में थे, हम वली खान साहब के साथ जेल में थे, जेल में ये हुआ वो हुआ। उस वक्त यानी लोगों को जेल में डाला जाता था, मुकदमे हुआ वो जुटे थे लेकिन मुकदमे उन पे चलाते थे, लेकिन अब ये कि उनको कत्ल करते किडनैप करते। आप बताएं ना, अब आपको लगता है कि हबीब जालिम को जेल में डाला जाएगा? अब आपको लगता है कि फैज को जेल में डाला जाएगा? अब आपको लगता है कि भुट्टो को फांसी दी जाएगी? अब आपको लगता है कि भुट्टो को फांसी दी जाएगी? अब ऐसा नहीं होगा, अब ऐसे ही होगा जैसे बेनजीर के साथ हुआ है। सही असल सही में जो एक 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 अल्टरनेट रास्ता चुन लिया गया है, उनको बड़ा आसान एक रास्ता मिल गया है कि मार्शल लॉ लगाए बगैर, मार्शल लॉ कैसे लगाया जाता है जिस पे कि दुनिया से आपको सैंक्शंस भी ना हो, आप पर दुनिया में एतराज भी ना हो, यू बिकम पार्ट ऑफ अक्वामे मुत्तहिदा, यू बिकम पार्ट ऑफ ह्यूमन राइट्स, आप जाके जनेवा में मुलाकातें भी कर सकें। फर्क सिर्फ इतना है कि ना आपका वजीर खारजा है, ना आपका वजीर दाखिला है, ना आपका वजीर आजम है। अगर कोई मुलाकात करता है तो वो चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ करता है। अगर किसी नकीबुल्ला महसूद के घर में सियासी लीडर के बजाय चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ जाता है। और यही सूरत हाल आपको नजर आ रही है कि एक गैर ऐलानिया मार्शल लॉ सिचुएशन पाकिस्तान में है और दुनिया ने इसको बजाहिर कबूल कर लिया है। अफसोसनाक बात यही है कि दुनिया ह्यूमन राइट्स, एमनेस्टी इस पे नहीं बोल रहे, और न्यूज हेडलाइन मंजूर पश्तीन की नहीं बन रही है अभी, और ये बननी चाहिए। और मैं हमेशा अपने प्रोग्राम में भी, आप भी थे मेरे साथ औरंगजेब, मैंने यही कहा था कि सोलो फ्लाइट्स हमने ली हैं, और सोलो फ्लाइट्स में क्या हुआ है कि हर एक को डिवाइड किया गया, डिवाइड एंड रूल किया गया, मिलके कब ये मुल्क गिर तहरीक चलेगी मजलूम तबकों की, इस पे अब हमें काम करना होगा। सही सही प्रोग्राम आज हम थोड़ा सा मजाही अंदाज में कर रहे हैं जी क्योंकि जो ट्वीट्स है तो थोड़ा सा सीरियस हो गया, थोड़ा सा दोबारा आते हैं। हमारे अच्छा, साथ तो नियाज़बीन मलंग जुड़े हुए हैं इस वक्त, और नियाज़बीन मलंग आपको हम खुशामदीद कहते प्रोग्राम खैर रागले। बिल्कुल तोकीर सब कैसे हैं आप? अच्छा, हमारे जो नियाज़बीन मलंग साहब है वो भी अपना तबसरा करेंगे इस पे, लेकिन पहले हमारे ये मैं बताऊं, नियाज़बीन मलंग अपने नाराज नहीं होना कि नियाज़बीन मलंग साहब हमारे जो है ना, एक तो पीटीएम का बड़ा नाम है और उसकी स्ट्रगल वाकई हम उसकी जो है ना अप्रिशिएट करते हैं, और दूसरा है कि हमारा नियाज़बीन मलंग साहब जो है ना वो कुंवारा भी है, तो उसके लिए मैंने एक पोस्ट की आज, वो उससे हम शुरू करते हैं। बहुत से लोग कुंवारे बेटे हैं, बहुत से लोग कुंवारे बेटे हैं, शादियां नहीं हो रही, और मंजूर जो कौम का गमख्वार बना फिरता है, इनके लिए एक लफ्ज तक नहीं बोला। नियाज़बीन मलंग का मंजूर पश्तून से मासूमाना सवाल। यार जलमे, मैंने ये सवाल मंजूर से बराह रास्त 1 महीने पहले भी किया अच्छा, तो इसको रात के कोई दो बजे कार्रवाई नहीं दिवस हुई? दोरम खंदलियो खा दस इधर चेदा जमुंग चेदा कम उर्दू से रे पूछतो नहीं, आप अगर पश्तो में बात करें तो भी यहाँ पे आजादी है, और अगर उर्दू में बात करें तो भी, आपकी मर्जी है। ना तो किर ऑनलाइन दे मैं अब उर्दू क्यों को तो किरम ऑनलाइन दे मुंगसरा, और अनिस फारूकी से मुंगसरा ऑनलाइन दे। ये जो पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट जो शुरू हुआ है, तो इसका जो मुखालिफ जो आ रहे हैं वो तो पाकिस्तान आर्मी है। तो पाकिस्तान आर्मी तो बड़ी ऑर्गेनाइज है, पावरफुल है, उस पर जो एलिगेशन लग रही है वो तो पाकिस्तान आर्मी पे लग रही है। तो पाकिस्तान आर्मी ने जिस तरह ये जोर शोर पर है पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट, तो उसने मंजूर पश्तून के दोस्तों को, सारे लोगों के अटेंशन को डाइवर्ट करने के लिए कभी आयशा गुलालई को उठा लेती हैं, अभी ये किरण नाज है, इसके बाद हो सकता है कोई और भी हो, कोई और भी हो। तो हम लोगों ने इस सारे जिस तरह है इस लोगों को इग्नोर करना है, हमने अपने पॉइंट्स पर रहना है और हमने इस पर स्ट्रगल करनी है। सही सही ठीक है, जबरदस्त ये जो किरण नाज ये कुछ भी नहीं है, हम इस पर ना एनर्जी जाये करेंगे ना इसको कुछ बोलेंगे। इस तरह जो ऐशा गुलाले, ये ऐशा गुलाले कुछ भी नहीं है, हमें पता है कि इसके पीछे कौन है, हम इस पर ना कोई एनर्जी जाये करेंगे। हमारा जो सर्कल है, हमारे जो डिमांड्स है वो रावलपिंडी से है,
ना हमारे इस्लामाबाद से, ना लाहौर से, ना किधर से भी नहीं। हमारी डिमांड्स, हमारी जो डिमांड्स है वो रावलपिंडी से। इस ये जो पाकिस्तान ने हमारी जमीन पर, हमारी मिट्टी पर ये जो अपना स्टेट बनाया हुआ है, तो इसने कुछ मुआहदे हुए थे। उस मुआहदे स्टेट, जब कोई स्टेट बनाते है किसी जमीन पर, तो वो सिक्योरिटी देती है। वो कहती है कि मैं आपकी लाइफ की सिक्योरिटी दूंगा, मैं आपको राइट दूंगा कि आप अच्छी जिंदगी गुजारे, आप फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन होगा, आप जो भी बोले अपने बोल सकते हैं। लेकिन पाकिस्तान में हमारे पास कुछ भी नहीं है। हमारे लोग शहीद हो गए हैं, हमारे बच्चे शहीद हो गए हैं, हमारे 32,000 लोग इस वक्त मिसिंग पर्सन्स है। तो ये किस तरह की सिक्योरिटी है? हम इसी सिक्योरिटी के लिए तो ये डिमांड्स हमारे है पिंडी से, कह रहा भैया हम मंजूर तक, मंजूर हम सब पैसे टैक्स देते हैं, पाकिस्तान के लॉयल है, हम पाकिस्तान को टैक्स देते हैं, उसी पैसों से इन फौजी लोगों के लिए टैंक, ये बंदूकें, ये जूतों तक हम वो खरीदते हैं हमारे टैक्स के पैसों से। खाता है इस वक्त, लोग कहते हैं तकरीबन 1 मिलियन की आर्मी है जो 3 वक्त का खाना खाता है, उस पर जितना खर्चा आता है, और गरीब आवाम जो है ना, वो जहाँ पे कैंट एरिया, जहाँ डिफेंस एरिया में ये लोग रहते हैं, तो वहां पे यूरोप बना है उन्होंने। यही बात है, हम आम टैक्स देते हैं तो हम उनसे पूछेंगे भी, भाई आप, हम आपको टैक्स देते हैं, आपने हमारे मिट्टी पर जंग बर्पा की हुई है, फेक जंग है, कुछ जो 20 सालों से, तो कम से कम हमारे पश्तून नेटिज़ में, अफगानिस्तान वाले को तो खैर वो तो 40 साल हो गए हैं, तो हम इससे पूछेंगे कि भाई किस क्यों इस इधर कोई नेक मोहम्मद था वजीरिस्तान में, कोई छोटा सा कमांडर था, आपने इसको इतना बड़ा कमांडर बना दिया है, इधर स्वात में अफुल्ला बना है, 24 एजेंसी के नाक के नीचे एक लेफ्ट वाला बंदा इतना बड़ा कमांडर किस तरह बन जाता है, जो हमारे खून पीता है, जो आपके अपने सोल्जर्स, जो आपके अपने जो छोटी फौजी होते हैं, और फयाम में आप लोग इसको कुर्बानी का बकरा कहते हैं, आप वो भी इसमें शहीद हो गए हैं, तो हम तो उसकी भी डिमांड करेंगे कि आपने फेक, हम इस पाकिस्तान की आर्मी के जर्नलों से हिसाब लेंगे कि आपने अपने जो सिपाही है उन लोगों को इस फेक वार में शहीद किया है, आपने इसको कुर्बानी का बकरा बनाया है अपने कुछ स्ट्रेटेजिक डेप्थ के लिए, अपने कुछ पॉलिसीज के लिए, आपने कुछ अपने पॉलिसीज के लिए उन लोगों को भी मारा है, हमारे लोगों को भी मारा है, हमारी जिंदगी तबाह कर दी है, हम उन लोगों से हिसाब लेंगे। इस तरह ये जो गुलाल ही आ जाते, कहीं कोई रन आ जाती है, कोई हो जाती है, तो हमारे लोगों के साथ कोई काम भी नहीं है हमारा, हम लोगों को। यस्मीन मलंग साहब, ये आपका बिल्कुल ये स्टांस सही है, लेकिन जो आयशा गुलालई है या जो जैद हामिद है, उस पर भी हम बात करेंगे, इनके बहुत फॉलोअर्स है, लोगों को पता नहीं है कि ये इनकी जो है ना पीछे किसका हाथ है, और ये जो काम कर रहे, ये किस किस्म का काम कर रहे, जो एक्सट्रीमिज्म फैला रहे, तो हम चाहते कि इनको लोगों का तक भी ये बात पहुंच जाए। मैं आऊंगा फिर साहब से, यही सवाल मैं पूछूंगा कि जो जैद हामिद है इस वक्त, जो बड़ा एक्टिव है, उसका एक पोस्ट जब वो करते तो एक घंटे में पता नहीं हजारों दफा वो शेयर हो जाता है उसका पोस्ट, तो जायद हामिद जो है ना, जो पश्तून टाइम्स के व्यूवर इस वक्त देख रहे या बाद में ये प्रोग्राम देखेंगे, तो जायद हामिद की हकीकत क्या है? ये जो गज़वे हिंद का कर रहे और ये मंजूर पश्तून के पीछे और पीटीएम और हमारे खिलाफ, तो ये क्या है ये जायद हामिद? कुछ दिन पहले की बात है कि पाकिस्तानी टीवी पर ही प्रोग्राम चल रहा था जिसमें बता रहे थे कि जैद हामिद साहब का कोई पुराना सेक्रेटरी था, वो अपनी पूरी फाइलें वाले लेके आया हुआ था, और उसने वहां पर बताया कि किस तरह ISI से महीनावार इसको पैसे मिलते हैं। जैद हामिद का बयानिया देख लें, वो ठीक वही बयानिया है जो पिंडी का बयानिया है। आपने एक जुमला है ना, एक फिफ्थ जनरेशन वॉर, ये जुमला आपने या तो DGISPR के मुंह से सुना होगा या आपने जैद हामिद के मुंह से सुना होगा। ये वही एक जो बयानिया है उसके तहत ये बंदा खड़ा किया गया है। मुझे तो बहुत दिन पहले की बात है, इसने ट्विटर से ब्लॉक कर दिया था, मैंने 2-4 बातें ऐसी कर दी थी, तो उसने मुझे ट्विटर से ब्लॉक कर दिया, क्योंकि वो ज़ाहिर है आसान नहीं था, क्योंकि मैंने इन्होंने कोई चीज वो भेजी तो मैंने नीचे लिख दिया, तो ज़ाहिर है वो बहुत सारे लोग इनको मेरी वजह से बुरा भला कहने लग गए होंगे शायद। तो बहरहाल, तो बात यह कि इन लोगों को ज़ाहिर है ये चैलेंज इनको करने वाला पाकिस्तान में कोई है नहीं, इसलिए कि इनके पीछे पूरी एक तरह से पूरी रियासती मशीनरी खड़ी है, इनको आसानी से इन पर हाथ डाला,
नहीं जा सकता। और ये जो आप कह रहे ना कि बहुत सारे लोग इनको फॉलो करते हैं, वो फॉलो इसलिए करते हैं कि टीवी पर इनको जगह दी जाती है, इनको मुजाकरों में जगह दी जाती है, इनके प्रोग्राम्स अरेंज किए जाते हैं, इनको पैसे दिए जाते हैं, इनके ऊपर सरमाया खर्च किया जाता है। और असल में काम जो बुनियादी है वो मुल्क की सरहदों की हिफाजत नहीं है, बल्कि पिंडी की सरहदों की हिफाजत है, बस उसके ऊपर ये पूरा जो जो मुल्क का सरमाया। वरना आप मुझे बताइए कि सोशल मीडिया पर कोई दुनिया में कोई ऐसी फौज होती है, कोई ऐसी आईएसआई होती है जो सोशल मीडिया पर अपना एक साइबर विंग बना के और फूल नीले पीले फूलों वाली पोस्टें बनाती है लोगों के बारे में कि भाई वो फलां गद्दार है तो फलां एजेंट है। मैं तो भी जो आज मैं लाइव कर रहा था, मैंने कहा, मैं तो उसमें कहा भी कि साहब अगर आतिफ तौकीर फर्ज किया कि वो गैर मुल्की एजेंट है या गद्दार है और आप ये पोस्टें बनाने की बजाय कितना अच्छा हो कि आप उसका मुकदमा काटें, वो सारे जो शवाहद हैं आतिफ तौकीर के गद्दार होने के या एजेंट होने के या उसने किसी से पैसे लिए हैं वो सारे अदालत में भेजें, वो मेरी गैर मौजूदगी में मुझे सजा दिलवा दें। यार सजा तो दिलवाएं। ये पोस्टें बनाना और ये कैंपेन चलाना कि फलां गुस्ताख हो गया है, फलां गद्दार हो गया है, फलां एजेंट हो गया है, ये क्या तरीका है? ये रियासतें इस तरह करती हैं, रियासतें इस तरह चलती हैं। सही। जी मैं तौकीर आतिफ, ये जो बात की ना कि जैद हामिद साहब की, तो मैं इनकी जो आप कहते हैं कि इतनी ट्वीट हो जाती हैं और रीट्वीट हो जाती हैं, उसकी वजह ये है कि पाकिस्तान की जो फौज है वो 6 लाख है, और वो ये भी एक नई यूनिफॉर्म में जिसकी टोपी का रंग लाल है, उसमें ये भी एक सिपाही है और उसको सब फॉलो करते हैं, तो इसीलिए इनकी इतनी मशहूरी भी हो जाती है। और ये आप इसकी मिसाल इस तरह से लें कि अपने सिपाही को वो सऊदी अरब से सजा से बचा के निकाल के ले आए थे। जी, बोलिए। मैं बहुत एक एक बंदे ने 25-25-30 फेक अकाउंट बनाए हुए हैं और वो एक पूरा विंग चल रहा है, एक पूरे बता रहा हूँ ना कि पूरे वसाइल के साथ चल रहा है, एक काम है उसका, उसका काम ही है कि सुबह से लेके जी शाम 2 घंटे आपने या तो नई नई पोस्ट बनानी है या आपने जो दुश्मन आइडेंटिफाई कर लिए जाते हैं, जो जो भी हुकूक की बात करेगा, जो इंसानी हुकूक की बात करेगा, आसमा जहांगीर की मिसाल आपके सामने, क्या क्या नहीं आसमा जहांगीर के बारे में पूरी दुनिया ताजीम करती है उनकी, जी अल्टरनेट नोबेल प्राइज मिल चुका है उनको। पाकिस्तान में देख लें हाल, अब्दुल सलाम के बारे में पाकिस्तान में देख लें हाल, मलाला के बारे में पाकिस्तान में देख लें हाल। तो जो भी आदमी किसी तरह से भी वो उनको ऐसा लगता है कि उनके फ्रेम में फिट नहीं आ रहा है, तो वो उसके बारे में फिर वो पूरा जो जो नैरेटिव है वो बिल्ड कर दिया जाता है। एक चीज को 16-16-17-17 हज़ार के अपने अकाउंट्स हैं, उसी से जी शेयर कर देंगे तो चीज वायरल हो जाएगी। मैं जी लेकिन इसमें जिम्मेदारी है ना, कि अगर हमारे इस जो सहाफी जो जर्नलिज्म है, जो जो रियल जर्नलिज्म है, ये उनकी जिम्मेदारी है कि वो इसको बैलेंस करें किसी तरह से, और एक ही नैरेटिव पे, एक ही साइड पे, एक ही तराजू का पलड़ा झोंका झुका के रिपोर्टिंग करेंगे, तो कल को तो इनका नाम तारीख में सियाह हरूफ में ही लिखा जाएगा ना। तो आरिफ आतिफ, बाद में तो स्याह हरूफ में लिखा जाएगा, लेकिन अभी अगर वो जुर्रत करेंगे तो सब्ज कपड़े में लिखा जाएगा फिर। शहीदों में लिखा जाएगा फिर। अच्छा, ये अनिस फरूखी साहब, जिस तरह नियाज़बीन मलंग ने कहा कि हम इन मीडिया और सहाफियों को मुरूदे इल्जाम नहीं ठहराते, असल में मसला जो है ना वो पिंडी से है हमारा, वो पिंडी वाले ने मसला खराब किया है, और जो पाकिस्तान में जो उर्दू बोलने वाले हमारे भाई है तो वहां पे भी यही उनका भी गिला है कि पिंडी ने सारा कुछ खराब किया, तो पिंडी वाला कितना ये रोल अदा कर रहे हैं। और जिस तरह आतिफ तुकीर ने कहा कि ये सब कुछ वो कर रहे हैं और लोगों को लगाया हुआ है, तो ये पिंडी जी वाले कितना आ, आ, उसका जो रोल है उसको आप किस तरह एड्रेस करेंगे। भाई देखे ना, पाकिस्तान की एक तीसरी बड़ी जमात है MQM, उसके कायद हैं अल्ताफ हुसैन, और उनकी तहरीर, तस्वीर, तकरीर, टिकर, इस पे पाबंदी लगाई किसने? लाहौर हाई कोर्ट ने। और किसने उस पे पिटीशन दाखिल की थी? एक आम शहरी ने। वो आम शहरी को एक दिन सुबह उठा, उसने नाश्ता किया, उसने सोचा आज मैं जाके हाई कोर्ट में पिटीशन दाखिल करता हूँ कि जनाब अल्ताफ हुसैन की तकरीर पे पाबंदी लगानी चाहिए, और हाई कोर्ट ने कहा बिल्कुल सही कह रहे हैं, अब हम लगा देते हैं। ऐसा होता है क्या दुनिया में, आप बताइए? और वो 6 महीने की उसकी मियाद थी, 2 साल हो गए, उस पर कोई वकील जाने को तैयार नहीं, वकील को अपनी जान प्यारी है, जज फैसला देने को तैयार नहीं, जज को अपनी जान प्यारी है। तो ये आप देखिए कि गला घोंटा जा रहा है पाकिस्तान में, हलका बंदी और हलक बंद दोनों हो रहे हैं, आप दोनों तरीके से इलेक्शंस को री इंजीनियर करने की तैयारी की जा रही है। आप समझते हैं कि क्या ये आने वाले दिनों में ये एक फेयर, ट्रांसपेरेंट, न्यूट्रल इलेक्शन होंगे जिसमें मीडिया पे कदगने हैं, जिसमें अपनी मर्जी की डिलिमिटेशंस की जा रही हैं, जिसमें
अपने पसंदीदा जो सेक्शंस हैं उनको इधर से हैंड पिक करके लोग इधर जा रहे हैं, सुबह दोपहर शाम तब्दीलियां हो रही हैं, पार्टी बन रही है, पाक सरजमीन पार्टी जो है वो सर का ताज बनी हुई है। आप समझते हैं कि ये किसी भी दुनिया के मुल्क में होता है? आप समझते हैं कि इसका आप पारा से, पिंडी से, GHQ से कोई ताल्लुक नहीं है? ऐसा कैसे हो सकता है? बात है कि साफियों की, मैं उनको मुर्द इल्ज़ाम 100% नहीं ठहराता हूँ, इसलिए कि औरंगजेब अगर आप होते, मैं होता, आतिफ होते पाकिस्तान में, तो हम इससे बढ़ चढ़ के नारे तकबीर लगा रहे होते सब आर्मी के फेवर में, क्योंकि मुझको और आपको और अपने बच्चों की जान सबकी प्यारी थी। तो ये इस वक्त एक जबर की कैफियत है, उस जबर को तोड़ने की जरूरत है, और ये बाहर से ही टूटेगा, अंदर से इनको मोरद इल्जाम नहीं ठहराए हम। लेकिन वहां पे लोग उठे हैं, लोगों ने आवाज उठाई, और ये है कि लोगों को दीवार के साथ लगाया था और लगाया है, और ये भी है कि अगर वहां पे जो लोग उठे हैं जिन्होंने आवाज उठाई मंजूर पश्तीन को, अगर खुदा ना ख्वास्ता रियासत ने ये हमाकत कर दी कि मंजूर पश्तीन को कुछ कहा, तो मैं ये लोगों को उसकी जो बातें करते हो कहते, अगर मंजूर पश्तीन को कोई उन्होंने नुकसान पहुंचाया, जानी नुकसान, तो पश्तून जो है ना, जो एजुकेटेड क्लास है, वो खुदकुश बम्बार बन जाएंगे और रियासत की हेर नहीं होगी। आपकी जो उर्दू बोलने वाले हैं कराची में, तो उनको भी दीवार के साथ लगाया है, तो वो लोगों का भी मेरे ख्याल में क्या बनेगा आखिर में? वो भी इसके लिए तैयार हो जाएंगे कि यार ये तो हमें नहीं छोड़ रहे और हमारे साथ जो रवैया है, तो इस पे आपकी हम जाएंगे। देखिए, कहा जाता है कि पश्तून कौम उसका जेवर ही हथियार होती है, और अगर इस वक्त जो जज्बात हैं, जो मोमेंटम है, एक फ्रस्ट्रेशन का लेवल है कौम में, अगर उसके बाद उनके रहनुमा को कुछ होता है, तो जिसे कहते हैं ना कि दिमाग घूमने में ज़्यादा देर नहीं लगेगी, और इसका ख़तरा उनको ऑलरेडी वो भांप चुके हैं, क्योंकि पश्तून कौम की एक रिवायत है, वो लड़ेगी। जो लोग के और बाबू का काम करते हैं और लिखने पढ़ने का काम करते हैं और दफ्तरों में काम करते हैं, यूनिवर्सिटी कॉलेजों में जाते हैं, वो लड़ते नहीं हैं, वो कलम की जंग लड़ते हैं। लेकिन ये बात तारीख में याद रखी जाए कि बंगालियों ने भी कभी हथियार नहीं उठाए थे, उनकी तारीख में कभी ये इस तरह का नहीं था, लेकिन जब उनको दीवार से लगा दिया गया, बिल्कुल ही उनको एंड तक पहुंचा दिया गया, उनको उनकी औरतों की इज्जतें लूटी जा रही थी इज्तमाही तौर में, तो वो कौम भी तो उठ खड़ी हुई थी ना। तो इसी तरह से मैं बार बार जो आपसे कह रहा हूँ कि ये हम अगर मिल के काम करेंगे सोलो फ्लाइट के बजाय, मजलूम तबके आइन के अंदर रहते हुए अदम बर्दाश्त, अदम तशद्दुद की पॉलिसी को स्टार्ट में लेकर चलते हैं और देखते हैं कि ये हमारे हकूक देते हैं कि नहीं देते हैं। प्रेशर जब होगा तो क्यों नहीं देंगे आप? प्रेशर, वो प्रेशर बिल्ड नहीं हो रहा, वो न्यूज हेडलाइन दुनिया में नहीं बन रही है अभी, मुल्कगीर तहरीकें नहीं चल रही हैं, सड़क पे मिलियन लोग नहीं आए अभी, और ये उसी वक्त आएंगे जब खैबर से लेकर कराची तक भरी हुई होंगी, एहतजाज हो रहा होगा, और कितना कर्फ्यू लगाएंगे, कितने रेंजर्स आएंगे, कितनी फौज आएगी, 6 लाख फौज है, 20 करोड़ आवाम है, कोई दुनिया की ताकत उनका सामना नहीं कर सकती। लेकिन हमारी आवाम को इस तरह से ज़हनी तौर पे मफलूज कर दिया गया है कि आज किरण नाज जैसी एंकर्स बैठ के जो है वो मंजूर पश्तीन की नैरेटिव का मजाक उड़ा रही है। सही है, ये जो पश्तूनों का जो हथियार है वो जेवर है, तो मेरे ख्याल में ऐसा, मुझे तो ऐसा नहीं लगता, क्योंकि पश्तून कलम से किताब के साथ मोहब्बत करते हैं, और जो जो बंदूक को उसका जेवर बनाया वो पाकिस्तान की फौजियों ने, वो अमेरिका ने, जो वो जिस वक्त अफगानिस्तान में वो रशिया के खिलाफ इनको नहीं, नहीं, औरंगजेब ये तो एक रिवायती, ये तो एक रिवायती है, और मैं समझता हूँ कि इसमें कोई बुरी बात नहीं है, ये बुरी बात नहीं है। अगर आप तारीख उठा के देखें तो शुरू से ऐसे ही रहा है, अमेरिका को या फौज को हम नहीं कह सकते। हथियार हमारे पास तो तय ही नहीं है कि हथियार तो आए भी कहीं और से है, लेकिन मैं नज़बीन के पास आऊंगा। नज़बीन, अगर कुछ इस तरह मसला हुआ तो लोग ये कहते हैं कि पश्तून ये बर्दाश्त नहीं करेंगे, अगर मंजूर पश्तीन के साथ कोई इस तरह वाकया हुआ तो ये पश्तूनों की बर्दाश्त से बाहर है। नहीं, पाकिस्तान कभी भी इस तरह नहीं कर सकता कि मंजूर पश्तीन पर वो वार करेगा। अगर वो करते तो आप बचा खान पर करते, खान समत चिकजी पर करते, उस पे कर लेते, इसको मारने को सोच भी नहीं सकते, क्योंकि अगर इसने मारने की सोच किया तो सेपरेशन वाला जो मूवमेंट है वो स्टार्ट हो सकता है। लेकिन मेरे ख्याल में जो अदम तशद्दुद का सेपरेशन भी इतनी वो बड़ी नहीं होगी, यानी कि वो हम बड़ी रेजिस्टेंस,
लेकिन जो पश्तून इस वक्त तैयार है वो स्टेट को माफ नहीं करेंगे और सब बंदूक को उठाएंगे स्टेट का, वो फिर वो सारा कुछ वो कर देंगे कि डिस्ट्रक्शन होगी बड़ी डिस्ट्रक्शन। नहीं, ना पश्तून कभी बंदूक उठाएंगे ना ये कोई वो बलोचों की तरह के पहाड़ पर चले जाए और कुछ लोग पहाड़ पर चले जाए कुछ तक नीचे क्रश हो जाए। हम नॉन वायलेंस है, नॉन वायलेंस ही रहेंगे। ये तरीक ये मंजूर वाला ये जो पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट है ये नॉन वायलेंस ही रहेगा और नॉन वायलेंस के जरिए रियासत आप बात भी कर रहे हैं लेकिन कोई हथियार नहीं है। अगर मंजूर पश्तीन को कोई नुकसान पहुंचा तो रियासत को नहीं लगता कि पश्तून हमें माफ करेंगे और वो नॉन वायलेंट होंगे, ये रियासत को पता है। बस रियासत को तो पता होना चाहिए कि वो क्या करेंगे, लेकिन मेरे ख्याल में जब तक मेरी सोच है तो ये जो पश्तून तहफ्फुज मूवमेंट है ये इन लोगों की कोई पॉलिसी भी हो सकती है कि आपको बंदूक पकड़ ले ऊपर पहाड़ों पर चले जाए, नहीं हम इधर नीचे ही रहकर नॉन वायलेंस हमारा नजरिया और अपने हकूक हम इससे लेके ही रहेंगे। मैं थोड़ा सा सर नहीं ऐसा नहीं है, आप देखें कि जो मजलूम और जुर्म जो हो रहा है 30-40 साल की तो MQM की भी जिद्दोजहद है और आज तक हकूक नहीं मिले क्योंकि वो पूरा अमनी बात करते रहे, अदम तशद्दुद की बात करते रहे और वो सिंपल सा फार्मूला वही गद्दार करार दे के उनको साइड में कर दिया गया, मीडिया से ब्लैकआउट कर दिया गया। मैं एक ऐड कर दूं चीज, देखिए बात यह है कि पश्तून तहफ्फुज मूवमेंट की ताकत हाँ। ये है पूरे मुल्क में कि वो पुरअमन है। बाचा खान हम इसलिए जानते हैं कि वो पुरअमन थे, हम गांधी को इसलिए जानते हैं कि वो उनकी उनकी पूरी मूवमेंट पुरअमन थी, हम नेल्सन मंडेला को भी इसलिए जानते हैं क्योंकि जब आप सिविलियन हो, जब आपके पास हथियार ना हो और फिर आप पर रियासत ताकत इस्तेमाल करे तो उसका इम्पैक्ट बेनतिया होता है। याद रखिएगा कि जब दो ग्रोह हथियार उठा लें, दो ग्रोह हथियार उठा लें, उनमें एक रियासती इदारा हो और एक आम आदमी हो और वो हथियार उठा के एक दूसरे से लड़ना शुरू कर दें तो एक आम सिविल सोसाइटी के मेंबर के तौर पर आपके लिए फैसला करना आसान नहीं होता फिर कि किसे आप, फिर आप वाकियात बाय वाकियात जा रहे होते हैं। बलोचिस्तान के मामले में क्या है, जब रियासती इदारे वहां पर किसी बलोच की मस्तशुदा लाश फेंकते हैं हम उसकी मजम्मत करते हैं, लेकिन साथ ही जब कोई बलोच किसी सिंधी को, किसी पंजाबी को, किसी महाजिर को वहां पकड़ के मजदूर को मार देता है फिर हम उसकी भी मजम्मत करते हैं। बात यह है कि जो जो जैसे कि मलंग ने कहा कि ये जो ताकत है कोई पहाड़ पे चढ़ने की जरूरत नहीं है, जो अवाम ताकत है ये मौजूद है, अवाम अगर सड़कों पर हैं और वो बिल्कुल क्लियर पॉइंट ऑफ व्यू के साथ हैं तो फिर मैं मुझे नहीं लगता कि रियासत कभी भी ये अगर कोई रियासत ने कोई बेवकूफी की मंजूर पश्तीन को कोई नुकसान पहुंचा तो ये कि पश्तून पहाड़ों पे नहीं चढ़ेंगे, लोग यही जर्नलिस्ट होके कहते कि फिर आर्मी वालों को भागना पड़ेगा। मैं मंजूर मैं नज़बीन मलंग से मैं सवाल पूछूंगा कि ये जो लाहौर में आपका अभी 22 अप्रैल को जलसा है लाहौर में, उसके बारे में थोड़े से मालूमात दे और लाहौर में जो लाहौरी है जो वहां पे लेफ्टिस्ट है बहुत ज्यादा वो आपको उसके साथ रखते हैं, वेलकम करेंगे कितना वेलकम करेंगे, अगर उसके बारे में थोड़ा सा हमें मालूमात दे। हाँ। वो जलमे भाई वो दो दिन बाद एक मीटिंग है उसके बाद वो कंफर्म हो जाएगा मेरे ख्याल में। जो लाहौर में ये जो हो रहा है ये लेफ्टिस्ट की सारे जो प्रोग्रेसिव पार्टीज है वो कोई सोलिडरिटी करना चाह रहा है पश्तून तहफ्फुज़ मूवमेंट के साथ, तो अभी तक मुझे भी कोई कंफर्म नहीं है, दो दिन में कंफर्म हो जाएगा तो हो जाएगा। लेकिन हमारे 29 तारीख को जो डेट कन्फर्म है स्वात वाली जो पश्तून तहफ्फुज़ मूवमेंट के मंजूर पश्तीन के सरबराही में जो जलसा है वो 29 तारीख को स्वात में तो कंफर्म है वो उधर होगा। हमारी तो आप ज्यादातर कोशिश उधर स्वात की है, दो दिन में जो लाहौर वाला कंफर्म होगा तो फिर उसके साथ उस रूटीन के साथ चलेंगे। और इनसे जो अभी जो लाहौर का जो जलसा है ना इसमें तीन चैलेंजेस हैं आपको, बल्कि तीन से भी ज्यादा हैं कि वहां पे और यही फिर हम पूछेंगे तौकीर साहब के साथ जी। ये इसमें आप के सामने वहां पे एक बहुत बड़ी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज ग्रुप की वहां पे फॉलोइंग है, उसके साथ वहाँ पे पीपल्स पार्टी की अपनी एक स्टैंडिंग है, वो भी टोटल बायकॉट की तरफ जा रहे हैं मंजूर पश्तीन की जानिब से, पीटीआई का जो वोट बैंक है वो, और फिर जाहिर है फौज की जो ताकत है, तो चार पांच ताकतों से लाहौर में लड़ना और वहाँ पे इज्तिमा करना एक चैलेंज है। और अगर ये कामयाब हो जाता है
देखें कराची में जब ये जलसा करेंगे या रैली निकालेंगे ना, तो अगर ये मजलूमों को पुकारते हैं और मजलूमों का नारा लगाते हैं और प्रोफेसर हसन जफर आरिफ की बात करते हैं जो कि मावरा अदालत कत्ल हुए नकीबुल्ला महसूद से पहले, उनको इब्राहिम हैदरी में गाड़ी की पिछली सीट पे तशद्दुद करके कत्ल किया गया एजेंसीज ने, जब उनकी बात करेंगे तो आप यकीन माने कि करोड़ों लोग कराची के भी फिर मंजूर पश्तीन के शाना बशाना खड़े होंगे। लेकिन लाहौर में इस सूरत हाल डिफरेंट है, लाहौर में बहुत बड़ा चैलेंज होगा इनको, और अगर ये प्रूफ कर देते हैं स्ट्रीट पावर अपनी, देन इट्स अ टर्निंग पॉइंट, लाहौर वुड बी द टर्निंग पॉइंट। तो यही सवाल हम आखिर में आतिफ तुकीर साहब के सामने रखेंगे। देखिए, पंजाब में पिछले कुछ अरसे में बहुत सारी डायनेमिक्स तब्दील हुई हैं। पंजाब में कभी भी ये रिवाज नहीं रहा है, पंजाब का अपना एक मूड रहा है, पंजाब रुझान पे चलता है, ट्रेंड पे चलता है। पंजाब में कभी भी ये मूड नहीं रहा है कि वो कंफ्रंटेशन की तरफ आए। बहुत कम ऐसा हुआ है पाकिस्तान की तारीख में कि पंजाब के लोग खुलेआम कन्फेंट्रेशन की तरफ चले गए। और मजे की बात है कि वो ऐसा ऐसी कोई जरा सी भी शुरू भी हो तो फौरी तौर पर आपको आपको नजर आएगा कि तमाम पॉलिटिकल पार्टीज या एस्टेब्लिशमेंट जो भी उसके सामने हो वो फौरन सामने से हट जाती है, क्योंकि वो फिर डिसाइसिव हो जाएगा अगर पंजाबी आ जाते हैं सड़क पर। तो लेकिन मैं आपको सिर्फ बताऊं कि पिछले कुछ अरसे में जो पंजाब के अंदर एक बड़ी वाजे चीज देखी गई है वो है पंजाब की जो जो एक एक बड़ी तादाद है लोगों की, वो अब सोच रही है इसी लाइन पर जो पश्तून की लाइन है, पश्तून तहफ्फुज़ मूवमेंट की। आपने देखा होगा कि लोधरा में भी पूरी की पूरी कैंपेन के बावजूद पीटीआई के सबसे मजबूत आदमी तरीन साहब के बेटे के बावजूद, तरीन साहब की सीट के बावजूद वो सीट नहीं ले सके हैं। उसी तरह चकवाल में इलेक्शन हुए, वहां पर भी वो सीट हार गए। उसी तरह जो लाहौर में 120 का हल्के का इलेक्शन हुआ था नवाज शरीफ वाला, वो भी वो पूरी दूसरी तरफ की पार्टियां नहीं जीत सकी। और मैं आपको एक और बात बता दूं कि नवाज शरीफ पंजाब में उनकी उनकी जो जो उन्होंने रीगेन किया था वो इस बात पर रीगेन किया था कि वो स्टैंड कर रहे हैं अब। लेकिन पिछले कुछ अरसे में हमने देखा है कि मुस्लिम लीग नवाज ने वो अपनी जो बुनियादी जिस पर वो खड़े हो रहे थे शहबाज शरीफ और दीगर तरीकों से, उन्होंने कोशिश की है कि किसी तरह से वो डील्स हो जाएं, और उसकी वजह से फिर वैक्यूम पैदा हो रहा है। और अगर पश्तून तहफ्फुज़ मूवमेंट वहां जाती है, मैं जाती तौर पर समझता हूँ कि उनका जलसा बड़ा जलसा हो सकता है और कामयाब भी जलसा हो सकता है अगर वो अपनी इसी स्टैंडिंग पर रहे। तो मैं जितने लोगों को जानता हूँ और जिस जो क्योंकि मैं मेरे जितने भी राबते हैं पंजाब में वो सारे ओपिनियन मेकर्स लोग हैं, मैं समझता हूँ कि वहां पर जो जो एक मैं उसकी वजह बता दूं आपको। देखिए, उस इलाके में बहुत पैसा आ रहा है, हिंदुस्तान में बहुत पैसा आ रहा है, उसी तरह चाइना में, चाइना की एक मार्केट आपके साथ खड़ी हो गई है, ईरान में बहुत पैसा आ रहा है। पंजाब का बिजनेसमैन ये अफोर्ड ही नहीं कर सकता कि वो ये सारा जो पैसा खत्ते में आ रहा है इससे दूर रहे। ये समझ लीजिए कि एक गंगा बह रही है वहां पर, और पंजाब का जो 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 कारोबारी शख्स है वो उससे अब तक हाथ रोका हुआ है। याद रखिएगा कि तारीख में पंजाब के कारोबारी फर्द के मफादात और फौज के मफादात एक रहे हैं, लेकिन अब ये पहला मौका है कि पंजाब के कारोबारी फर्द के मफादात और फौज के कारोबारी मफादात ये अलग अलग हो गए। बिल्कुल आतिफ तुकीर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में आने का। हम दोबारा भी आपको दावत देंगे, बहुत शुक्रिया। और अनीस फारूकी साहब, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया कि आप प्रोग्राम में आए हमारे साथ। हम दोबारा भी दावत देंगे, बहुत खुशी हुई जी आपसे बात करके। और ये जो जिस वक्त पश्तून तहफ़ुज़ मूवमेंट इस वक्त जो जंग लड़ रही है, जो स्ट्रगल है, वो सब पाकिस्तानियों के लिए, जो मजलूम लोग है, जो मजलूम तबका है, जिसकी आवाज नहीं है, उसके लिए आवाज पाकिस्तान में उठाई है। तो आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। और ग्रानो कतुन को चे साचाम दा प्रोग्राम मुंग सराव कतलो दा आगे मडेरा मानना चे मुंग प्रोग्राम यो कतलो कमेंट ये मुंग सराव कड़ो प्रोग्राम ये शेयर कड़ो मुंग बबियाम सबा राजो देबल प्रोग्राम सरा पद गए पश्तून लंग मार्च चे कुम पा पश्तून टाइम बंदे दवाम लारी दा बता सुबिया सबम कतले शी सबा दा पारा औरंगजेब जलमी ते इजाजत वर कई दखदे पामान। हाँ, खुदा हाफिज। खुदा हाफिज।